So welcome to my video. First of all, it's not a wine, it's just an entertaining video, and I would like to say that there is no offense to girls, so I have no grudges against anyone, and it's just a fun video. So I just hope, and if I feel offended, I'm really sorry. So yeah, let's go ahead with the video. यार बोर हो रहा है, चल ना जीने का फोन आ। हेलो, हाँ भाई, क्या कर रहा है? हाँ बोल। मैं कुछ नहीं कर रहा यार, ये बारिश ने तो मेरा दिमाग खराब कर दिया है सच्ची में यार। सोने नहीं मिलता है, आज इतना करता है बारिश, और जोर से बारिश हो जाए तो सोने पे सुहागा हो जाता है वो हम लोग के लिए। और अभी खाने का ही है, खाने का, पीने का, सोने का, बस यही है अभी। हाँ, अभी तो स्कूल ने भी छुट्टी दे दी हमें। क्या? हाँ, देखो नहीं पता, 1 वीक की छुट्टी है। अच्छा यार, मैं ये वीक खाली सोने वाला हूँ। खाने का ही है, खाने का, पीने का, सोने का, बस यही है अभी मेरा रूटीन तो। हाँ, मैं भी सोऊंगा, खाऊंगा, पीऊंगा, बस। चल, अभी मुझे बहुत नींद आ रही है, मैं तो बाद में फोन करता हूँ, प्रॉमिस। हाँ ठीक है, चल मिलते हैं बाद में। हाँ चल, बाय। हेलो, हाय मीना, क्या कर रही है तू? हाँ बोल बोल बोल। अरे मैं तो कुछ नहीं कर रही हूँ, 1 मिनट। हैशटैग ड्रिजल। हाँ बोल, तूने भी लिखी नहीं फोटो ड्रिजल की? हैशटैग ड्रिजल बोल के लिखो क्या? ठीक है, हैशटैग ड्रिजल। अरे अरे अरे, 1 मिनट। हैशटैग हैवी रेन्स। हाँ और बोल, क्या चालू है तेरे लाइफ में? मेरी लाइफ तो बहुत अच्छी है। अच्छा, वो लड़के का क्या हुआ? वो लड़के ने मेरे को धोखा दे दिया। अच्छा, सब्जी खरीदी तूने? हाँ अच्छा, और स्कूल ने छुट्टी दी हमें। अरे ओ माय गॉड, थंडर, इंस्टा करना पड़ेगा ये। 1 मिनट, हैशटैग थंडर। ओ माय गॉड, थंडर हो रहा है। 1 मिनट, मेरे को जाके देखने दे। अच्छा हाँ, अरे मैं भी फोटो लेके भेज देती हूँ। 1 मिनट, हैशटैग थंडर। हाँ माँ आई। चल बुलबुल, मेरे को जाना पड़ेगा। ठीक है, बाय, कल मिलते हैं। ठीक है, तू बाहर चली जा, बाय बाय।